क्या क्या प्रॉब्लम थी बेटा आपको? गुरुजी मुझे सांस भी नहीं आती थी और खांसी 24 घंटे और बलगम बहुत बहुत ज़्यादा आता था। फिर डॉक्टर ने क्या बोल दिया, टीबी है? जी बस मैंने योग ये से ही जब सही- ऐसे लंबा घिर जाता है ना आदमी, वात पित्त कफ ऐसे शरीर को ढा देते हैं, आदमी सोचते मेरे साथ क्या हो गया, लो 24 घंटे खांसी खांसी हो रही। अब ठीक है? हाँ जी लो अब ठीक हो गई। अब इसको पकड़ के रखना बेटा अच्छे से। जी। अब इसको छोड़ना नहीं। जी। क्या नाम है? नीता। नीता। अच्छा बेटा जा बेटा जी खुश। गुरुजी। अच्छा और ये च्यवनप्राश 1 चम्मच ही खाना तू भी।